अरे यार, मैंने कहाँ पे रख दिया? यहाँ पे रखा हुआ है क्या? अब ये काम कर रहा है। हेलो गाइस। कैसे हो तुम लोग? मुझे गार्लिक पसंद है। मैं गार्लिक यूज करूंगा ताकि इसका टेस्ट और ज्यादा अच्छा हो जाए। वो इसे देखो, ये कितना ज्यादा बड़ा है। पुचुक पुचुक। अब बस थोड़ी देर और फिर मेरा खाना बन के तैयार है। जल्दी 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 जल्दी, बस थोड़ी देर और। मुझे इसे बिल्कुल अच्छी तरह से पकने देना है, उसके बाद ही बंद करना है।